बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं सिद्दीकी होम्योपैथी। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही आम बीमारी जिसको हम साइनोसाइटिस बोलते हैं और आम तौर पे इसको लोग दायमी नज़ला ज़ुकाम बोलते हैं। ये साइनोसाइटिस होती क्या है, ये बनती कैसे है, इसके साइन और सिम्टम्स क्या हैं और इसका होम्योपैथिक में इलाज क्या है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। लेकिन बात करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल सिद्दीकी होम्योपैथी को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलो शुरू करते हैं। साइनोसाइटिस, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चेहरे पे चंद कैविटी होती हैं, उन कैविटियों में म्यूकस मेम्ब्रेन जो म्यूकस प्रोड्यूस करती हैं, जब वो भर जाए या इनमें कोई इन्फ्लेमेशन हो जाए या इनमें कोई इन्फेक्शन हो जाए जिससे उनमें वर्म आ जाए तो वो ब्लॉक हो जाती हैं, जिसकी वजह से, क्योंकि ये जो म्यूकस है हमारे लिए ये बहुत ज़रूरी है और कुदरत ने हमारे लिए एक यूँ समझे कि नाम रखा हुआ है, और नाक के ज़रिए जो हमारे जिस्म में बैक्टीरिया, वायरस और फॉरेन एलिमेंट्स दाखिल होते हैं, ये म्यूकस जो है उनको ट्रैप करने के लिए, उनको रोकने के लिए प्रोड्यूस होती रहती है। और जब ये हम बहुत सारे जैसे धूल मिट्टी वगैरह नाक में चली जाए, जब हम इस म्यूकस को बाहर निकालते हैं तो वो बैक्टीरिया, वायरस और दूसरे नुकसान पहुंचाने वाले एलिमेंट जो इनके साथ ही निकल जाते हैं। और ये जो कैविटी होती है जिसको आप ये दाएं रुखसार पे या बाएं रुखसार पे, माथे पे, इनको आम ज़बान में यूँ समझे गड़े कहते हैं, जब ये म्यूकस से भर जाएं तो फिर इनकी ओवर ग्रोथ शुरू हो जाती है, जिससे हमेशा के लिए रनिंग नोज़ होना शुरू हो जाती है। नाक बहती रहती है, कभी खुशक हो जाती हैं और कभी ये चलती रहती हैं। अगर ये 12 हफ्तों से ज़्यादा यानी 3 माह से ज़्यादा हो जाए तो फिर हम इसको क्रॉनिक साइनोसाइटिस बोलते हैं। ये कैविटी जिनको हम साइनस कहते हैं, ये भर जाती हैं या इनमें वर्म या सूजन आ जाता है या इन्फेक्शन हो जाती है, फिर ये ब्लॉक होना शुरू हो जाती हैं या ओवर फ्लो शुरू हो जाता है। और ये बढ़ते बढ़ते इतना ओवरफ्लो होता है कि हमारे गले में भी ये म्यूकस गिरना शुरू हो जाती है, जिसको उर्फ़ आम में केरा कहते हैं। अगर हम इसके साइन और सिम्टम्स की बात करें, जब ये कैविटी भर जाती हैं, इनमें म्यूकस मेम्ब्रेन बहुत ज़्यादा ओवर प्रोड्यूस हो जाती है, तो फिर यहाँ हमारे इन दोनों साइडों पे एक राइट साइड और लेफ़्ट साइड के जो ये कैविटी होती हैं ये भर जाती हैं और यहाँ भारीपन शुरू हो जाता है। और ख़ुसूसन साइनोसाइटिस के मरीज़ जो कि क्रॉनिक साइनोसाइटिस के मरीज़ होते हैं, उनको यहाँ पे नाक की जड़ पे यहाँ पे भारीपन या दर्द का रहना शुरू हो जाता है। अगर फ्रंटल साइनोसाइटिस के पेशेंट है, ये माथे पे अगर उनको ये नज़ला या ज़ुकाम जिसको कहते हैं कि रेशा जम गया है या नज़ला ब्लॉक हो गया, हम ज़बान में ये कहते हैं, तो उनको यहाँ पे परेशानी पे भारीपन महसूस होता होगा। और जब भी उनको ये भारीपन होता है, वो जब भी सर को झुकाएंगे तो उनका सर ऐसे लगेगा जैसे फटने वाला हो गया है। आमतौर पर उनकी या तो नाक बहती रहेगी या नाक में उनको म्यूकस फंसा रहेगा। तो ऐसी तमाम सूरतों से निकलने के लिए होम्योपैथिक में बहुत ही अच्छी मेडिसिन मौजूद हैं। अगर ये एक्यूट है, यानी अभी हाल ही में आपको कोई नज़ला ज़ुकाम हुआ है और छींकें शुरू हो गई हैं, तो उसकी सबसे अच्छी मेडिसिन तो बेसिकली एकोनाइट है। आप फौरी तौर पर एकोनाइट 200 ले लें तो आप जो छींकें शुरू हुई हैं या नज़ला आपको हुआ है ये जल्द ही ठीक हो जाएगा। लेकिन ऐसे पेशेंट जो कि क्रॉनिक साइनोसाइटिस के मरीज़ हो जाते हैं, जिनको हम आम ज़बान में कहते हैं कि ये दायमी नज़ला ज़ुकाम के मरीज़ हैं और उनकी साइनस भरी रहती हैं और उनको हर वक्त छींकें या इरिटेशन, नाक का बाहरी होना, माथे का बाहरी होना जैसी शिकायत रहती हैं, तो उनके लिए अगर उनको नज़ला बहता है और उन्हें छींकें जारी रहती है और अक्सर वो इस मर्ज़ की शिकायत करते हैं, तो उनके लिए सबसे बेहतरीन मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। वो आर्सेनिक एल्बम जर्मन में कंपनी के ले आएँ और सुबह, दोपहर और रात को 5 कतरे पानी में डालकर इस्तेमाल करें।
आर्सेनिक एल्बम आपने 30 पोटेंसी में लेके आनी है और इसको सुबह, दोपहर और शाम को इस्तेमाल करना है। अगर आपकी नाक बहती नहीं है लेकिन आपको म्यूकस हर वक्त फंसा सा महसूस रहता है, आपकी राइट साइड पे, लेफ़्ट साइड पे जो आपके साइनस हैं उनमें पेन होता है या माथे में पेन होता है, अक्सर औक़ात छींकें आती हैं और ख़ुसूसन आपको किसी ऐसी जगह जाने पर जहाँ पे धूल मिट्टी का काम हो रहा हो, तो ऐसी जगह पर जाने से छींकें बहुत ज़्यादा शुरू होती हों, तो आपको इसके लिए पल्साटीला 30 लेके आनी है। पल्साटीला 30 आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके जो म्यूकस भरी हुई हैं या इनमें ओवर ग्रोथ हो रहा है तो वो सब बहुत ही आसानी के साथ इसको कवर कर लेगी और इंशाल्लाह आपकी छींकें और ये जो म्यूकस जमा हुआ है, जो आपका सर भारी भारी है, इससे आपके जो नाक में जमा हुआ जो म्यूकस है वो निकलना शुरू हो जाएगा। आपकी छींकें और ये जो दायमी नज़ला ज़ुकाम है आप इससे निजात हासिल कर लेंगे। बाद अब ऐसा होता है कि नाक की हड्डी टेढ़ा होना शुरू हो जाती है या नाक पे कोई चोट लग जाती है या नेज़ल पोलिप आपको बनी हुई होती हैं, उसकी वजह से भी आपको ये शिकायत होना शुरू हो जाती हैं और ये साइनोसाइटिस का बायस बनती हैं। तो ऐसी सूरत में आप लेमना माइनर 30 में इस्तेमाल करें और इसमें 2 मेडिसिन लेके आएँ, लेमना माइनर 30 और ट्यूक्रिम मैरम वैरम 30, इन दोनों को मिक्स कर लें और आप 5-5 कतरे सुबह, दोपहर, शाम और रात को पानी में डालकर इस्तेमाल करें। इससे आपकी ये जो प्रॉब्लम है आहिस्ता आहिस्ता ठीक होना शुरू हो जाएगी। अगर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इतनी क्रॉनिक हो गई है, जो ये म्यूकस बनता है आपको नोज़ से होता हुआ बराह रास्त हलक में गिरता है, तो इसके लिए ऐसे लोग जो कहते हैं कि जिन्हें केरा की शिकायत है या उनके जो म्यूकस है वो या बलगम जो है हलक में गिरती है और टाइम उनको हलक में इरिटेशन रहती है या बार बार उनको हलक को साफ़ करना पड़ता है, ऐसे लोगों के लिए सबसे बेहतरीन मेडिसिन हाइड्रास्टस है। हाइड्रास्टस 30 आपने जर्मन कंपनी की लेके आनी है और इसके आपने 5-5 कतरे पानी में डालकर इस्तेमाल करने हैं। यह आपको थोड़े से ज़्यादा दिन इस्तेमाल करना पड़ेगी, कम से कम 1 माह से ज़ायद आपको इसको इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिससे आपका ये जो म्यूकस हलक में गिरता है या जिसको केरा कहते हैं आहिस्ता आहिस्ता ठीक होना शुरू हो जाएगा। और बहुत सारे ऐसे लोग जो इस साइनस से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनका जो फार्मूला मैंने पहले बताया है जिसमें लेमना माइनर और ट्यूक्रिम मैरम वैरम शामिल हैं, वो आप इस्तेमाल करें। अगर किसी टाइम आपको ऐसा होता है कि अचानक आपको छींकें शुरू हो जाती हैं और छींकों पे छींकें आई जाती हैं, तो इसके साथ आप ये जो फार्मूला पहले बताया कि नेट्रियोम्योर 6X बायोकेमिक मेडिसिन जो कि टेबलेट फॉर्म में होती है वो ले आएँ। लेमना माइनर और ट्यूक्रिम जो कि 30 ताकत में आपके पास पहले से मौजूद हैं, इनके ऊपर आप डाल लें और 4-4 टेबलेट सुबह, दोपहर और रात को इस्तेमाल करें। इससे आपके जो साइनस है वो ठीक होना शुरू हो जाएंगे। अगर आपके नाक में बहुत ही ज़्यादा खुश्की पैदा हो गई है और ये जो आपकी म्यूकस है वहाँ पे पूरी तरह जम जाती है और कई दफ़ा साइनोसाइटिस में छिलके से नाक से निकलते हैं और यूँ समझ लें कि आप ये महसूस करते हैं कि आपकी नोज़ बिल्कुल ड्राई हो गई है, तो ऐसी सूरत में आपने ब्रायोनिया लेके आनी है। ब्रायोनिया 30 आप सुबह, दोपहर और रात को पानी में डाल के इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपकी ये प्रॉब्लम भी उससे ठीक हो जाएगी, क्योंकि ये साइनोसाइटिस की बहुत सारी मेडिसिन हैं और हर मेडिसिन जो है सिम्टम्स के ऊपर हम सिलेक्ट करते हैं और उसको एडवाइस करते हैं। अगर आप लोगों को अपने साइनोसाइटिस के बारे में कोई भी प्रॉब्लम हो या आपको इसकी समझ ना आ रही हो, जैसा कि बहुत सारे लोगों को होता है, किसी को राइट साइड पे साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, किसी को बाईं तरफ होती है, तो उनकी जैसे कि बाईं तरफ की दवाई तो कालिक बाइक्रोम है और दाईं तरफ की दवाई सैंगोनेरिया है और किस कंडीशन में ये लेनी है, ऐसी सूरत हाल अगर आपको पैदा हो तो आप उससे घबराएं ना। हमें अपनी तमाम तरह अलामात कमेंट्स में बताएं और हम इंशाल्लाह आपके सिम्टम्स के मुताबिक उसकी मेडिसिन तजवीज़ कर देंगे और आप इंशाल्लाह साइनोसाइटिस से राहत हासिल कर लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।